घर, घर से ऑफिस, ऑफिस से घर, घर से ऑफिस, ऑफिस से घर। भाई यही है हमारी लाइफ है एक। पर हमारी लाइफ में इस काम में सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट हमारी मोटरसाइकिल है। अब मोटरसाइकिल की अगर बात की जाए तो मोटरसाइकिल जब इतनी ज़्यादा चलती है तो हम सर्विस भी कराते हैं गाड़ी की। अब हमारे माइंड में एक थॉट आता है कि हम सर्विस तो करा रहे हैं टाइम टू टाइम, ऑयल भी डलवा रहे हैं टाइम टू टाइम, और एक मैकेनिक अच्छा वाला उससे गाड़ी की सर्विस के टाइम पे मेंटेन भी करा रहे हैं। ठीक है, बट हमारे मन में थॉट क्या आता है कि यार हमारी गाड़ी का इंजन कभी ख़राब नहीं होगा। मैं आपको इस वीडियो के अंदर ये चीज़ क्लियर करूँगा कि अगर हम सर्विस टाइम टू टाइम करवा रहे हैं और गाड़ी को बेहतरीन तरीके से चला रहे हैं तो भी हमारी गाड़ी के इंजन में कुछ ऐसे पुर्जे होते हैं जो टाइम पर चेंज कराने पड़ते हैं। इंजन की बात कर रहा हूँ मैं, और उनकी वजह से दिक्कत भी हमारी गाड़ी में आती है। अगर हम सर्विस टाइम से करा रहे हैं उसके बावजूद भी ऐसा होता है, और अगर हम सर्विस टाइम से नहीं भी करा रहे हैं तो भी वो ख़राब होते हैं, पर वो थोड़ा जल्दी हो जाते हैं ख़राब। तो हेलो दोस्तों, कैसे हो? मैं हूँ राजवीर सागर, मल्टी ब्रांड टू व्हीलर टेक्नीशियन, और आप देख रहे हो इस वक्त मेरा यूट्यूब चैनल ARV ब्रदर्स। पिकअप, जब हम मोटरसाइकिल शोरूम से नहीं निकलवाते हैं और सर्विस टाइम टू टाइम कराते हैं तो पिकअप अलग होता है, पर जब हम सर्विस करा चुके होते हैं 4 5 6 तो पिकअप कम हो जाता है। ऐसा रीज़न क्यों होता है? ऐसा होता ही क्यों है? आपके मन में बहुत सारे थॉट आते होंगे। आप, मेरे पास भी काफ़ी क्लाइंट हैं जो आते हैं और मेरे से बोलते हैं कि भाई मैंने मोटरसाइकिल जब स्टार्टिंग में ली थी वैसा वाला पिकअप यार अब नहीं मिलता। ऐसा क्या रीज़न है? उसको भी देख लेना, पिकअप भी ठीक कर देना। तो हम करते क्या है मोटरसाइकिल के अंदर? आपको करना क्या है? आपको करवाना क्या है? सिंपल वे है, बहुत सिंपल। आपको अपनी मोटरसाइकिल के वॉल्व की सेटिंग करवानी है। वॉल्व की सेटिंग कैसे होती है? वॉल्व क्लियरेंस की सेटिंग होना। वॉल्व क्लियरेंस यानी कि टैपिट को सेट करना। ज़्यादातर मैकेनिक सर्विस के दौरान टैपिट की सेटिंग नहीं करते हैं। सिर्फ चेन टाइट, ब्रेक टाइट, फिल्टर साफ, प्लग साफ और गाड़ी बाहर। तो ये काम ना करने से बढ़िया है काम ही मत करो। इससे बढ़िया आपकी गाड़ी का जो एक प्रॉपर वे होता है सर्विस का, वो प्रॉपर सेट नहीं हो पाता और कस्टमर को सेटिस्फेक्शन नहीं मिल पाता है। तो सर्विस कराने का एक सही तरीका जो होता है वो होते हैं 26 टू 36 जो वर्क होते हैं उसके प्रॉपर करना। उसमें टैपिट की वॉल क्लियरेंस की सेटिंग भी आती है। अगर हम वॉल क्लियरेंस की सेटिंग नहीं करेंगे तो हमारी गाड़ी में, हमारी मोटरसाइकिल में पिकअप की प्रॉब्लम आएगी, माइलेज की प्रॉब्लम आएगी, और हमारी मोटरसाइकिल में स्टार्टिंग की भी प्रॉब्लम आ सकती है। जब हम गाड़ी को चलाते हैं अपनी मोटरसाइकिल को, तो रास्ते में जब गाड़ी बहुत ज़्यादा हीट हो जाती है, हमारी मोटरसाइकिल जब रास्ते में बहुत ज़्यादा हीट हो जाती है तो उस वक्त हमारी मोटरसाइकिल का कंप्रेसर डाउन हो जाता है और हमारी मोटरसाइकिल बंद पड़ जाती है। ऐसा काफ़ी बार हुआ भी होगा किसी ना किसी भाई के साथ जो वीडियो इस वक्त देख रहे हैं। अगर आपकी गाड़ी रोड पे चल रही है और आपकी गाड़ी एकदम से बंद हो गई तो मैकेनिक क्या करता है? प्लग खोला, ऑयल डाला और मोटरसाइकिल आपकी स्टार्ट। अब आपने बोला यार ये क्या हुआ, ये कैसे कर दिया? उस वक्त क्या होता है, वो एक जो प्लग में ऑयल डाल रहा है उससे जो ऑयल होता है, वो जो ऑयल होता है उस ऑयल से जो वॉल्व की सीट होती है प्रॉपर क्लीन हो जाती है, जिससे हमारा कंप्रेसर रेशियो बढ़ जाता है और उसके बाद हमारी मोटरसाइकिल स्टार्ट हो जाती है। पर वो एक टेम्परेरी वे होता है। अगर वो कभी आपके साथ होए ही ना, अगर वो प्रॉब्लम कभी आपके साथ फेस करने को ही ना मिले तो फिर कैसे आप इससे कैसे बचोगे? बहुत सिंपल है, हर सर्विस पे टैपिट की सेटिंग को सेट करवाना। सर्विस के अंदर जब आप ऑथोराइज में जाओगे तो वहां पर हो सकता है आपसे कुछ अलग से एक्स्ट्रा चार्ज लिए जाएं, बट अगर आप प्राइवेट वर्कशॉप पे जा रहे हो और आपका एक अपना पर्सनल मैकेनिक है तो हो सकता है वो सर्विस के अंदर ही इंक्लूड कर दें। पर ज़्यादातर मैकेनिक जो होते हैं वो टैपिट की सेटिंग के पैसे अलग से लेते हैं, क्योंकि टैपिट के लिए, वॉल क्लियरेंस के लिए हेड का अपर कवर ओपन करना पड़ता है जिसमें आधा घंटा से 1 घंटा आपका लग जाता है। ठीक है, तो पैसे के लिए कभी भी आनाकानी ना करें, प्रॉपर तरीके से अपना काम करवाएं। अब यहाँ बात करते हैं स्पेयर पार्ट्स के खराब होने की। कौन सा स्पेयर पार्ट्स यहाँ खराब हो रहा है? रॉकर के एडजस्टर, उसको बोलते हैं वॉल क्लियरेंस। जब हम टैपिट को सेट करते हैं तो रॉकर जो होता है उस रॉकर के ठीक नीचे एक नट होता है 9 नंबर का। वो 9 नंबर का जो नट होता है नीचे उसकी जो सरफेस होती है वो फैल जाती है। अब इसके फैलने की वजह से आपकी जो वॉल्व होते हैं, आपके मोटरसाइकिल के जो वॉल्व होते हैं वो वॉल्व कट जाते हैं। उसके बाद वो जो वॉल्व के ऊपर, जैसे मान लो ये वॉल्व है, ठीक है, अब ये रॉकर का नट है, अब ये टच हो रहा है, टच हो रहा है, टच हो रहा है, ठीक है। अब बाई चांस आपने टैपिट टाइट नहीं कराया टाइम पर तो ये टच होना बंद हो जाएगा और वो आवाज़ भी करने लगेंगे टैपिट। वॉल्व गाइड खराब होने के बाद, वॉल्व गाइड होते क्या है? जब वॉल, जैसे मान लो ये वॉल है, ठीक है, अब हेड है, तो उस हेड के अंदर एक वॉल्व लगता है। अब उस हेड के अंदर एक गाइड भी होता है, उस गाइड के बीच में से वॉल्व जाता है। मान लो ये हेड का गाइड है और ये वॉल्व है, इसके अंदर जब जाएगा ये, तो उसका जो गाइड की जो प्ले होती है वो ज़्यादा होने से आपकी गाड़ी के इंजन में आवाज़ आने लगती है गर्म होने पर।
चन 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 जैसे टाइमिंग चेन की आवाज़ होती है। अगर हम टैप इट को टाइट कराते हैं उस सिचुएशन में, तो टैप इट टाइट होने से आवाज़ बंद तो हो जाती है, पर कुछ समय बाद दोबारा से आने लग जाती है। तो इसी दौरान हमें अपनी मोटरसाइकिल के टैप इट को टाइम पर चेंज सही तरीके से सेट कराना चाहिए। अगर हम ऐसा नहीं कराएंगे तो वॉल्व गाइड भी खराब हो जाएंगे और वॉल्व भी पिटने लग जाएंगे। अगर हमने टाइम पर टैप इट को सेट करा लिया तो हमारी जो बाइक के टैप इट होते हैं वो ज़्यादा लूज होने पर हम सेट करेंगे तो टाइट कर देंगे, और ज़्यादा टाइट होने पर हम सेट करेंगे तो उसको लूज कर देंगे। क्योंकि वॉल्व जो होते हैं ये होते हैं, ठीक है, जो हेड में लगते हैं, और रॉकर जो होते हैं वो अपर कवर में लगते हैं जो यहाँ होते हैं। उन दोनों के बीच में प्ले होती है। किसी किसी मोटरसाइकिल में 0.5 mm की होती है, किसी किसी में 0.10 mm की होती है। जैसे पल्सर 135 LS जो गाड़ी है हमारी मोटरसाइकिल है 4 वाल्व वाली, उसमें 10 mm की प्ले रहती है, ठीक है। तो ये वॉल्व, ठीक है, ये वाले और ये रॉकर, इसके बीच में जो प्ले रहेगी वो 10 mm की रहेगी। तो ऐसी हर किसी मोटरसाइकिल की प्ले अलग अलग होती है। पर जब हम सर्विस कराने के दौरान ये चीज़ नहीं चेक कराते हैं तो वो प्ले ऊपर नीचे उसमें फ्लक्चुएशन होती है और वो टैपिट बार में टाइट सेटिंग आउट हो जाती है कहने का मतलब। और जिससे आपकी गाड़ी के माइलेज कम हो जाएगा, पिकअप कम हो जाएगा, और स्टार्टिंग की प्रॉब्लम आपकी गाड़ी मोटरसाइकिल में बहुत ज़्यादा बढ़ने लग जाएगी। तो इसका आपको खासकर ध्यान देना है। अगर आपको अपनी मोटरसाइकिल में ये पुर्जे जो हैं सही टाइम पर चेंज करने से पहले, होता है ना जैसे हम मोटरसाइकिल चलाते रहते हैं और पुर्जे हमारी मोटरसाइकिल में कुछ खराब हो गए हैं, तो वो अगर सही टाइम है पुर्जे चेंज करने का तो ठीक है। अगर पहले ही खराब हो गए हैं तो इसका मतलब कहीं ना कहीं हमने मोटरसाइकिल में टाइम पर वो चीज़ चेक नहीं करवाई है, इसलिए वो खराब हो गए हैं। क्लच प्लेट। अक्सर मोटरसाइकिल में जब हम मोटरसाइकिल खरीदते हैं तो क्लच प्लेटें खराब होने का रीज़न बहुत सारे आते हैं, मतलब क्लच प्लेट खराब होने के केसेस बहुत ज़्यादा आते हैं। बहुत सारे कारण होते हैं, मैं आपको कुछ कारण बता देता हूँ। पहला सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट कारण क्या है, जब हम मोटरसाइकिल की सर्विस कराते हैं तो इंजन ऑयल भी चेंज कराते हैं। इंजन ऑयल हमने पहली बार जब हम गए सर्विस करा लिया, इंजन ऑयल चेंज करा लिया। सेकंड टाइम गए सर्विस कराई, इंजन ऑयल चेंज कराया। थर्ड टाइम गए सर्विस कराई, इंजन ऑयल चेंज कराया। पर एक ऐसा टाइम भी होता है जब आपको इंजन ऑयल चेंज कराते समय इंजन को फ्लश भी कराना होता है। कुछ ऐसी कंपनियां हैं जिन्होंने अपने केमिकल्स बना रखे हैं जिससे इंजन फ्लश होता है, बट मैं आपको सजेस्ट करूंगा आप डीजल से अपने इंजन को फ्लश कर सकते हो। बहुत ही सिंपल वे है और मैंने इस पर एक वीडियो भी बनाई हुई है। अब ये बात मैं क्लच प्लेट से रिलेटेड क्यों बोल रहा हूँ, उसका रीज़न बहुत बड़ा है। जब हम इंजन को फ्लश प्रॉपर नहीं कराते हैं तो इंजन में बहुत सारे ऐसे पार्टिकल्स होते हैं जो जमा हो जाते हैं, इकट्ठे हो जाते हैं, और इंजन की स्थिति बहुत बेकार हो जाती है, डंप हो जाती है। हमारी मोटरसाइकिल में एक इंजन के अंदर एक ऑयल पंप लगा होता है जो ऑयल को सर्कुलेट करता है, इंजन ऑयल को सर्कुलेट करता है। बहुत स्लो मूवमेंट में हो जाता है अगर हम फ्लश टाइम पर नहीं करा रहे हैं इंजन, ठीक है। तो उस वक्त हमारी मोटरसाइकिल में सबसे ज़्यादा जो इफेक्ट पड़ता है वो पड़ता है क्लच प्लेटों पर, क्योंकि अगर वो पार्टिकल्स इंजन में जाएंगे और रहेंगे और ऑयल भी चेंज करा रहे हो तो इससे कोई फ़ायदा नहीं होने वाला। आपकी बाइक में क्लच प्लेटें जो लगी होती हैं उनमें बहुत जल्दी डैमेज आएगा, बहुत जल्दी। यही एक बहुत बड़ा कारण होता है जिसकी वजह से क्लच प्लेट खराब हो जाती है। इसके अलावा एक कारण और होता है बहुत बड़ा, वो क्या, जब हम राइड करते हैं, अपनी मोटरसाइकिल चलाते हैं, तो हमारी मोटरसाइकिल चलाते समय क्लच को सही तरीके से प्रेस नहीं करते हैं, क्लच को गलत तरीके से प्रेस करते हैं, जिसकी वजह से हमारी मोटरसाइकिल के क्लच में इफेक्ट पड़ता है और क्लच प्लेट खराब हो जाती हैं। अक्सर शोरूम में यही कहा जाता है बाइक डिलीवरी के टाइम कि इसकी क्लच प्लेटों की कोई वारंटी नहीं है, क्योंकि क्लच प्लेट हमेशा ड्राइविंग पे डिपेंड होती है। बट मान लो आप एक एक्सपर्ट हो, बट आप एक मैकेनिकल तरीके से देखा जाए तो उसमें एक्सपर्ट नहीं हो, आपको नहीं पता है आप किस तरीके से अपनी बाइक की सर्विस कराओगे, तो आपको अपने मैकेनिक से इस वीडियो को देखने के बाद इंजन फ्लश जरूर कराना है। इंजन फ्लश हम नहीं कराएंगे तो आपकी मोटरसाइकिल की क्लच प्लेट जल्दी खराब हो जाएंगी और आपकी गाड़ी में इंजन में वाइब्रेशन आने लग जाएगी। अगर क्लच प्लेटें खराब होती हैं तो इंजन में 2-3 चीज़ें आने लग जाती हैं। पहली, वाइब्रेशन बहुत ज़्यादा आती है। दूसरा, हीटिंग ज़्यादा करती है गाड़ी। और तीसरा, आप जब रेस दोगे तो रेस आएगी आपकी गाड़ी में, पर पिकअप एक प्रॉपर पिकअप होता है ना थ्रॉटल के साथ साथ जो आता है, वो आपको नहीं मिलेगा। तो इसका आपको ध्यान रखना है। और बहुत बड़ी बात, जब क्लच प्लेट चेंज कराते हैं और अगर आप एक प्राइवेट सर्विस सेंटर में सर्विस कराने जा रहे हो तो आप ध्यान रहे वहाँ पर क्लच प्लेट लोकल ज़्यादा इस्तेमाल की जाती है। तो अक्सर ये बात आपको स्पेशली हाईलाइट करनी है कि भाई क्लच प्लेट ओरिजिनल डालना, लोकल मत डालना, मैं आपको ओरिजिनल के पैसे दूंगा। लोकल में बहुत सारी कंपनियां होती हैं जो लोकल प्लेटें बनाती हैं, पर जो ओरिजिनल प्लेटें होती हैं वो उसी कंपनी की लें जिस कंपनी की आप अपनी मोटरसाइकिल है आपकी, ठीक है, उसी कंपनी की मोटरसाइकिल की क्लच प्लेटें डलवाएं। इंजन नॉइस, यार किसी की मोटरसाइकिल में इंजन में अगर आवाज़ आएगी, कोई फालतू एबनॉर्मल साउंड आएगा तो किसको पसंद आएगा। तो अब बात करते हैं इंजन नॉइस के ऊपर। इंजन नॉइस
का एक बहुत बड़ा कारण होता है टाइमिंग चेन। हम जब मोटरसाइकिल चलाते हैं तो हमारी मोटरसाइकिल में टाइमिंग चेन जो होती है वो सर्कुलेट करती है। 4 स्ट्रोक गाड़ी में टाइमिंग चेन आती है, 2 स्ट्रोक गाड़ी में टाइमिंग चेन नहीं आती है, जहाँ तक मेरा आइडिया है। 4 स्ट्रोक में जो टाइमिंग चेन लगी होती है उसका काम क्या होता है? क्रैंक की शाफ्ट से हेड की शाफ्ट को कनेक्ट करना। हेड में केम शाफ्ट होती है, उसको कनेक्ट करना और उसके फ्लो को प्रॉपर बरकरार रखते हुए रखना। ठीक है, अब इस दौरान होता क्या है, टाइमिंग चेन का ये तो काम होता ही है, बट अगर आप सर्विस टाइम से करा रहे हो पर ऑयल को सही तरीके से चेंज नहीं करा रहे हो, इंजन ऑयल फ्लश नहीं करा रहे हो, या एक अच्छे मैकेनिक से सर्विस नहीं करा रहे हो, या गंदे से ही आप तरीके से काम करा रहे हो, तो आपकी जो सबसे पहले खराब होती है मोटरसाइकिल में वो होती है टाइमिंग चेन। टाइमिंग चेन 2 गाइडों के बीच में लगी होती है। पहला गाइड होता है ये, दूसरा गाइड होता है ये। गाइड होता क्या है? बहुत सिंपल वर्ड है। गाइड होते हैं रबड़ के प्रॉपर पैड होते हैं, एक रबड़ का पैड होता है राइट लेफ्ट, उसके बीच में टाइमिंग चेन इस तरीके से सर्कुलेट करती है। ठीक है, अब टाइमिंग चेन होती है लोहे की, गाइड होते हैं रबड़ के, एक तरह से प्लास्टिक के, जो कि हीट होने पर खराब नहीं होते हैं। बट अगर टाइमिंग चेन को प्रॉपर ऑयल नहीं मिलेगा तो वो टाइमिंग चेन क्या होगी, हीट हो जाएगी, और हीट होने से क्या होता है, जो प्लास्टिक गाइड होते हैं वो कटने लग जाते हैं, उसमें निशान आ जाते हैं, जिसकी वजह से हमारी मोटरसाइकिल के इंजन के अंदर साउंड आने लगता है, झंझनाहट आने लगती है, छन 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 आवाज़ आने लगती है। काफ़ी सारे भाई हमारे इस वक्त इस वीडियो को देख रहे हैं, एक बार आप कमेंट करके जरूर बताना, क्या आपके इंजन में टाइमिंग चेन की नॉइज़ आ रही है? क्या आप एक मैकेनिक हो कि टाइमिंग चेन की नॉइज़ को लेकर आप बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब होते हो? बहुत सारे ऐसे क्लाइंट होते हैं जहाँ पर आपके पास आते हैं और आपसे बोलते हैं कि भाई मेरी गाड़ी के इंजन में साउंड हो रहा है, और आपके मन में यही होता है कि यार ये तो टाइमिंग चेन का साउंड है। ऐसा होता है तो एक बार कमेंट करके जरूर बताना। तो टाइमिंग चेन को टाइम टू टाइम आप चेंज कैसे कराएं? जब आपको लगता है आपकी गाड़ी के इंजन में टाइमिंग चेन बहुत साउंड कर रही है, मैकेनिक भी बोल रहा है भाई टाइमिंग चेन साउंड कर रही है, तो उस वक्त सिर्फ टाइमिंग चेन को चेंज ना कराएं, टाइमिंग चेन को चेंज कराने के साथ साथ टाइमिंग चेन गाइड को भी चेंज कराएं। अक्सर मैकेनिक टाइमिंग चेन को चेंज करता है, गाइड को चेंज नहीं करता है वो, तो ये बहुत गलत है। टाइमिंग चेन के गाइड, ये दोनों पैड जो बता रहा था वो दोनों, और एक टाइमिंग चेन, ये तीनों ही चीज़ें चेंज होनी चाहिए। और जब टाइमिंग चेन आप चेंज करा रहे हो, अच्छा एक बात और मैं आपको बता देता हूँ जो बहुत ज़्यादा खास है, कभी भी इंजन में कोई पुर्जा चेंज करा रहे हो और इंजन ऑयल आपने कम से कम 20-25 दिन पहले चेंज कराया है, या फिर 1000 से 1500 किलोमीटर पहले चेंज कराया है, तो इंजन में जो पुर्जा चेंज करा रहे हो और इंजन ऑयल निकलवा रहे हो, तो इंजन ऑयल ज़्यादातर मैकेनिक क्या करते हैं प्राइवेट में, गंदे से बेकार से डब्बे में निकाल लेते हैं जिसमें डस्ट ही डस्ट होता है। तो इसका आपको खासकर ध्यान रखना है, इंजन ऑयल एकदम साफ क्लीन डब्बे में निकलवाना है अगर आप वही ऑयल वापस से डलवाना चाहते हो। बट अगर मैं अपनी एडवाइस आपको दूं तो आप ऑयल चेंज कराएं, ज़्यादा बढ़िया रहेगा, और उस ऑयल को अपने यूज़ में रख लें, जैसे लुब्रिकेशन के लिए रख लें, एक कीप ले लें, उसमें काम आएगा वो ऑयल, पर वो ऑयल वापस मोटरसाइकिल में ना डलवाएं। ये जो पार्ट्स मैंने आपके साथ शेयर किए हैं, ये अक्सर ऐसा होता है कि मोटरसाइकिल में ख़राब हो जाते हैं, आपको समझना है और इन्हें चेंज कराना है टाइम टू टाइम। टाइम टू टाइम इन द सेंस, आप किसी भी मोटरसाइकिल की सर्विस बुक के पीछे की तरफ पेज पर लिखा होता है कौन सा पार्ट कितने किलोमीटर चलता है। बट एक बात मैं आपके साथ शेयर कर देता हूँ, बहुत ज़्यादा ज़रूरी बात क्या है, जो भी कंपनी मेंशन करती है ये पार्ट इतने किलोमीटर पे आपको चेंज कराना है, तो जरूरी नहीं है कि वो पार्ट उतने ही किलोमीटर पे आपका खराब हो जाए। अक्सर ऐसा होता है कि वो पार्ट पहले भी खराब हो जाता है और वो पार्ट बाद में भी खराब होता है। कुछ ऐसे महापुरुष हैं जो ये कहते हैं कमेंट बॉक्स में कि भाई मेरी गाड़ी तो 1 लाख किलोमीटर चल गई, आज तक मैंने क्लच प्लेटें चेंज नहीं कराई हैं, मेरी बाइक तो यार 50,000 किलोमीटर चल गई, आज तक मैंने टाइमिंग चेंज नहीं कराई है। कंपनी अगर आपके साथ कुछ चीज़ शेयर कर रही है, एक अपनी पूरी कंप्लीटली डिटेल दे रही है, टेक्नोलॉजी दे रही है, तो वो कहीं ना कहीं पूरा दिमाग लगा के सोच के समझ के दे रही है, इतने बड़े डेटा के साथ दे रही है, तो उनके साथ चलो, उसके रूल्स रेगुलेशन के हिसाब से उस चीज़ को फॉलो करो। मैं आपके साथ यही चीज़ शेयर करूंगा, ड्राइविंग पे, एरिया पे, और गाड़ी को चलाने के तरीके पे, और गाड़ी को रिपेयर करने के लिए तरीके पे, इन सभी पे डिपेंड होते हैं मोटरसाइकिल के इंजन के पुर्जे। तो मैं उम्मीद करता हूँ ये चीज़ समझ में आई होगी आपको। तो अब आपको क्या करना है, कमेंट करके बताना है वीडियो कैसी लगी, आपको अच्छी लगी है या नहीं लगी है। उसके अलावा अगर इस वीडियो को आपको प्रैक्टिकली देखना है, पूरा प्रैक्टिकली वीडियो आपको चाहिए, तो एक बार मुझे कमेंट करके वो भी बताना। बाकी इस वीडियो को लाइक कर देना और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू सो मच, बाय, टेक केयर।